अदरवाइज आपका भी YouTube चैनल डिलीट हो सकता है। आज हो, कल हो, परसों हो, कभी ना कभी आपका भी चैनल चुटकी में डिलीट हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों अभी YouTube ने लाखों YouTube चैनल्स को डिलीट किया है। पिछले कुछ दिनों में YouTube ने लाखों चैनल्स को डिलीट किया है और लाखों वीडियोस को भी डिलीट किया है। और सबसे ज्यादा जो डिलीट हुआ है वो इंडिया से ही हुआ है। इंडिया से ही सबसे ज्यादा चैनल्स डिलीट हुए हैं और सबसे ज्यादा वीडियोस भी डिलीट हुए हैं। तो हो सकता है कि आपका भी YouTube चैनल कभी ना कभी डिलीट हो जाए, इसीलिए इस वीडियो को पूरा देख लेना। मैं बताता हूं आपको क्या गलती नहीं करना। और YouTube ने अभी एक नया सिस्टम ऐड कर दिया जिस वजह से ऐसा हो रहा है। पूरा वीडियो देखना, इंपॉर्टेंट वीडियो है, स्किप नहीं